अस्सलामुअलैकुम। आज हमारे पास गाड़ी है बेंज E300 2017 और इसमें मिसिंग है बहुत ज़्यादा, तो इसके फॉल्ट चेक करते हैं। इसमें फॉल्ट आ रहे हैं, वन सिलेंडर वन मिसफायर है, ये करंट में आ रहा है, और दूसरा मिसफायर डिटेक्टर आ रहा है। ये दोनों करंट में कोड है, बाकी स्टोरेज में। तो ये क्लियर हो जाएंगे इंशाल्लाह। इसके प्लग चेंज करते हैं फिर आपको दिखाते हैं। इसमें कोड है P030085 P030185। ये दोनों मेजर कोड हैं मिसिंग में, तो इसको क्लियर करते हैं। प्लग हमारे चेंज हो चुके हैं, तो इसको क्लियर करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फॉल्ट क्लियर है, और इसको ऑयल डाला है लड़का, तो इसको स्टार्ट करते हैं। इंशाल्लाह गाड़ी क्लियर है।